നമസ്കാരം. ഭാരതത്തിന്റെ ഓരോ തിരിമണ്ണും ഈ രാഷ്ട്രത്തിന്റെ ഭാഗമാണെന്നും ഭാരതീയ ദേശീയ സാംസ്കാരിക ധാരയിൽ നിന്നും വേറിട്ടൊരു ശബ്ദം ഉയർത്തുന്നവർക്ക് ഈ മണ്ണിൽ സ്ഥാനമില്ലെന്നും കാണിച്ചു തരികയാണ് ലക്ഷദ്വീപ്. ലക്ഷദ്വീപിൽ വിഘടനവാദത്തിന്റെയും മതമൗലികവാദത്തിന്റെയും വിത്തുപാകി വിളവെടുപ്പിന് ശ്രമിച്ച ഇസ്ലാമിക മതമൗലികവാദികൾക്കും കമ്മ്യൂണിസ്റ്റ് ഇടതുപക്ഷ തീവ്രവാദികൾക്കും ചുട്ട മറുപടി നൽകി ലക്ഷദ്വീപിൽ ആയിരക്കണക്കിന് ലക്ഷദ്വീപ് നിവാസികൾ ഭാരതമാതാവിന് ജയ് വിളിച്ചും പരമ്പരാഗത നൃത്തം ചെയ്തും ആടിയും പാടിയും ഗാന്ധി പ്രതിമ അനാച്ഛദന കർമ്മം ആഘോഷമാക്കി. ഗാന്ധി ജയന്തി ദിനത്തിൽ ഗാന്ധി പ്രതിമ അനാച്ഛദനം ചെയ്യാനെത്തിയ കേന്ദ്ര പ്രതിരോധ മന്ത്രി രാജ്നാഥ് സിംഗിനെ ഉജ്ജ്വല വരവേൽപ്പ് നൽകി. എങ്ങും ഭാരതമാതാക്ക് ജയ് വിളികൾ ഉയർന്നുകേട്ടു. ലക്ഷദ്വീപിനെ ഭാരതീയ ദേശീയധാരയിൽ നിന്നും ഘട്ടം ഘട്ടമായി വേർപെടുത്തി ഇസ്ലാമിക പ്രവിശ്യയെ പ്രഖ്യാപിക്കുവാനുള്ള ഇസ്ലാമിക തീവ്രവാദികളുടെയും കമ്മ്യൂണിസ്റ്റ് വിഘടനവാദികളുടെയും ഗൂഢ പദ്ധതിയാണ് കേന്ദ്ര സർക്കാർ തകർത്തെറിഞ്ഞത്. ഹിന്ദുസ്ഥാൻ ഒന്നാണെന്നും ആര് വിചാരിച്ചാലും ഇനിയും ശിഥിലീകരിക്കുവാൻ അനുവദിക്കുകയില്ല എന്നും നരേന്ദ്രമോദി സർക്കാർ വിഘടനവാദികൾക്ക് മുന്നറിയിപ്പ് നൽകുകയാണ് ഗാന്ധി പ്രതിമാ സ്ഥാപനത്തിലൂടെ. കാശ്മീർ മുതൽ കന്യാകുമാരി വരെയും കച്ച് മുതൽ കാവരൂപം വരെയും ഈ രാജ്യം ഒന്നാണ്, അവിഭാജ്യമാണ്, ഇന്ത്യൻ ഭരണഘടനയുടെ കീഴിലാണ്. രാഷ്ട്രപിതാവ് മഹാത്മാഗാന്ധിയുടെ പ്രതിമ ഈ രാജ്യത്ത് എവിടെയും സ്ഥാപിക്കുവാൻ നമുക്ക് അവകാശമുണ്ട്. അത് തടയുവാൻ ഒരാൾക്കും കഴിയില്ല. തടയുവാൻ ശ്രമിക്കുന്നവരെ കരുത്തോടെ നേരിടുവാൻ നമുക്കിന്ന് കഴിയുകയും ചെയ്യും. 2010 യു പി എ സർക്കാരിന്റെ തീരുമാനപ്രകാരമായിരുന്നു ഗാന്ധിജിയുടെ അർത്ഥകായ പ്രതിമ ലക്ഷദ്വീപിൽ സ്ഥാപിക്കുവാൻ തീരുമാനിച്ചത്. പ്രതിമ നിർമ്മിച്ച് അയക്കുകയും ചെയ്തിരുന്നു. എന്നാൽ പ്രതിമ ലക്ഷദ്വീപിൽ ഇറക്കുവാൻ ഒരു വിഭാഗം സമ്മതിച്ചില്ല. മതപരമായ കാരണങ്ങളായിരുന്നു പ്രതിമ സ്ഥാപിക്കുന്നതിനെതിരെ ഉയർത്തിയത്. ഇതെല്ലാം തള്ളിക്കളഞ്ഞാണ് ലക്ഷദ്വീപിലെ ജനങ്ങളുടെ പിന്തുണയോടുകൂടി കേന്ദ്ര സർക്കാർ ഗാന്ധിജിയുടെ പ്രതിമ കവരത്തിയിൽ സ്ഥാപിച്ചത്. ലക്ഷദ്വീപിലെത്തിയ പ്രതിരോധ മന്ത്രിയെ ദേശീയ പതാകയേന്തി ഭാരതമാതാവിനെ ജയ് വിളിച്ചുകൊണ്ടാണ് കുട്ടികളും അമ്മമാരും സ്വീകരിച്ചത്. തങ്ങളുടെ നാടിന്റെ തനതായ കലാരൂപങ്ങൾ കൊണ്ട് അദ്ദേഹത്തിന് സ്വാഗതമരുളി. കേന്ദ്രം ബയോവെപ്പൺ ഉപയോഗിക്കുകയാണ് എന്ന് ആരോപിച്ചവർക്ക് ലക്ഷദ്വീപ് ജനത ചുട്ട മറുപടി കൊടുത്തു. ഭീകരവാദവും വിഘടനവാദവും കൊണ്ട് ലക്ഷദ്വീപിൽ കടന്നു കയറുവാൻ ശ്രമിക്കുന്നവരെ ജനങ്ങൾ കരുത്തോടെ നേരിട്ടെന്ന് മഹാത്മാഗാന്ധിയുടെ പ്രതിമ അനാച്ഛദനം ചെയ്തുകൊണ്ട് പ്രതിരോധ മന്ത്രി രാജ്നാഥ് സിംഗ് ചൂണ്ടിക്കാട്ടി. My brothers and sisters of Lakshadweep, आप लोगों ने बहुत ही गर्मजोशी के साथ हम लोगों का खैर मकदम किया है, स्वागत किया है. मैं भी अपनी तरफ से आप सभी बहनों भाइयों का भी खैर मकदम करता हूं. आप सभी का मैं स्वागत करता हूं. इस यूनियन टेरिटरी के एडमिनिस्ट्रेटर और ये कैसे एडमिनिस्ट्रेटर हैं ये मुझे बतलाने की जरूरत नहीं है, लेकिन इन्होंने मुझे नहीं बतलाया था कि आपके द्वारा इतने प्रोजेक्ट्स का इनॉग्रेशन होगा और यह सब सारा काम होगा. मैं भी होम मिनिस्टर रह चुका हूं, कई यूनियन टेरिटरीज में जाने का अवसर मिला है, लेकिन एक साथ होम मिनिस्टर रहते हुए मैंने कभी भी इतने प्रोजेक्ट्स का न तो इनॉग्रेशन किया है और न तो मैं स्टोन लिंग की है. पहली बार मैं बधाई देना चाहता हूं. और इसी प्रफुल्ल पटेल जी ने मुझे आमंत्रित किया और कहा कि बापू जी की स्टैच्यू का अनावरण आपके द्वारा होना है. प्रश्न बापू जी का था, महात्मा गांधी का. सहज रूप से मैंने अपनी सहमति उन्हें दे दी और आज महात्मा गांधी की प्रतिमा का यहां पर अनावरण हुआ है. अब तो महात्मा गांधी के बारे में हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा अच्छी तरह परिचित है, ज्यादा बतलाने की जरूरत नहीं है. भारत को उन्होंने एक सबसे बड़ा संदेश दिया था, सर्वधर्म समभाव. ലക്ഷദ്വീപുകാരുടെ ദേശസ്നേഹം സംശയാതീതമാണെന്നും അദ്ദേഹം പറഞ്ഞു. ഭീകരതയെ ചെറുത് ദ്വീപ് നിവാസികളെ അഭിനന്ദിക്കുവാനും പ്രതിരോധ മന്ത്രി മറന്നില്ല. വിഘടനവാദികൾക്കും മതതീവ്രവാദികൾക്കും കമ്മ്യൂണിസ്റ്റ് ഭീകരർക്കും ലക്ഷദ്വീപിലെ ജനങ്ങൾ നൽകിയത് തക്കതായ മറുപടിയാണ്. 10 വർഷം മുൻപ് ലക്ഷദ്വീപിൽ സ്ഥാപിക്കാനാകാതെ ഗാന്ധിജിയുടെ പ്രതിമ കപ്പലിൽ അങ്ങോട്ടും ഇങ്ങോട്ടും കൊണ്ട് നടക്കേണ്ടി വന്ന ഒരവസ്ഥയുണ്ടായിരുന്നു. അന്ന് ഒരു വിഭാഗം മതവർഗീയവാദികളുടെ തിട്ടൂരത്തിന് മുന്നിൽ അധികാരികൾക്ക് മുട്ടുമടക്കേണ്ടതായി വന്നു. ആ കാലം മാറി.
नरेंद्र मोदी सरकार नेतृत्व लक्षद्वीप गांधी जयंती दिन महात्मा गांधीजी प्रतिम स्थापित अथापी उद्देश अर्थकाय प्रतिम आई इन प्रतिरोध मंत्री अनाछादन गांधीजी पूटकाय प्रतिम केन्द्र सरकार लक्षद्वीप जन मोटे सदेश राज्य वेटिमुग्रह इंडियन मणिल स्थानमी आसादी वि पति राज्य विरुद्ध ई मणिल इन वचपुरी अब भारत कक्षि राष्ट्रीयुपरी राष्ट्रते स्नेह भारत राज्य स्नेह भारत किसी भी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए यह मैसेज देने का काम यदि किसी ने किया था तो हमारे पूज्य बापू महात्मा गांधी ने किया था। और मैं यह मानता हूं कि सर्वधर्म संभाव का अनुकरण लक्षद्वीप के लोग कर रहे हैं, इसलिए मैं आपको इसके लिए कांग्रेचुलेट भी करना चाहता हूं। और लक्षद्वीप यही से यूनियन टेरिटरी में बहुत कोशिश हुई लोगों के द्वारा एक्सट्रीमिज्म को बढ़ावा देने की, इधर उधर की एक्टिविटीज करने की, लेकिन मैं लक्षद्वीप पर रहने वाले लोगों को कांग्रेचुलेट करना चाहता हूं कि कोई भी न तो यहां पर एक्सट्रीमिज्म को बढ़ा सका, न कोई रेडिकलाइजेशन यहां पर बढ़ा सका, न कोई यहां पर टेररिज्म को बढ़ा सका। इसके लिए मैं आपको कांग्रेचुलेट करना चाहता हूं। और मैं तो कहना चाहता हूं कि सचमुच आप लोग गांधी जी के ट्रू फॉलोअर हैं। और किसी एक धर्म की दूसरे धर्म के साथ कोई नफरत नहीं है, इसीलिए शायद इस लैंड को कहा जाता है दिस लैंड हैज बिकेम ए मेल्टिंग पॉट ऑफ कल्चर्स। जहां तक महात्मा गांधी का प्रश्न है, आप भी जानते होंगे वह राम के भी थे, वह अल्लाह के भी थे, वह गुरु नानक के भी थे, वह बुद्ध के भी थे और ईसा मसीह के भी थे। महात्मा गांधी सभी के थे। इसीलिए तो एक बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, उनके बारे में कहा था आगे आने वाली जनरेशंस या कभी विश्वास नहीं करेंगी कि इस धरती पर इस तरह का कोई हार्ड मांस का कोई एक शख्स पैदा हुआ था जिसने सारे विश्व को एक विशेष प्रकार का संदेश देने का काम किया था। महात्मा गांधी का कंट्रीब्यूशन भारत के लिए कितना बड़ा है, यदि इसकी चर्चा की जाए कई घंटों का समय लगेगा। और गांधी जी इस देश की ऐसी कद्दावर शख्सियत थे मेरे दोस्तों। कुछ शख्सियत ऐसी होती हैं जो एक पीढ़ी को इंस्पायर करती है, तो गांधी जी एक ऐसी शख्सियत थे। पीढ़ी दर पीढ़ी, जनरेशन के बाद दूसरी जनरेशन, तीसरी जनरेशन, चौथी जनरेशन, जो भी आगे आने वाली जनरेशन हैं, उनको बराबर महात्मा गांधी के जो आदर्श हैं, महात्मा गांधी के जो वसूल हैं, कहन महात्मा गांधी के जो सिद्धांत हैं, वह नौजवानों को इंस्पायर करते रहेंगे, हर जनरेशन को इंस्पायर करते रहेंगे, यह बात मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं। अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ जब उन्होंने आंदोलन छेड़ा था, उस समय सारे फ्रीडम फाइटर्स को उन्होंने कहा था आंदोलन होना चाहिए गुलामी के खिलाफ, तो पीसफुल होना चाहिए और नॉन वायलेंट होना चाहिए। ट्रूथ और नॉन वायलेंस, यह उनके आंदोलन का आधार था। कोई यह कल्पना नहीं कर सकता कि कोई आंदोलन करे, आजादी हासिल करने का इतना बड़ा लक्ष्य उसके सामने हो और वह कहे किसी भी प्रकार की हिंसा नहीं होनी चाहिए, किसी प्रकार का वायलेंस नहीं होना चाहिए और जनता को झूठ बोलकर गुमराह भी नहीं किया जाना चाहिए, यानी ट्रुथ का ही सहारा लेना चाहिए, सत्य का ही सहारा लेना चाहिए। केवल एक शख्सियत इस हिंदुस्तान की धरती पर पैदा हुई जिसका नाम था महात्मा गांधी। नॉन वायलेंट मेथड्स पर उनका कितना बड़ा भरोसा था, उन्होंने कई बार वायलेंस करने वालों के कारण जो है अपने आंदोलन को बीच में रोक दिया था, अपने आंदोलन को बीच में स्थगित कर दिया था। यह कोई छोटी बात नहीं है, क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी, विश्वसनीयता का संकट उन्होंने अपने जीवन में कभी भी पैदा नहीं होने दिया। महात्मा गांधी जो कहते थे उसे करते थे, उनके वर्ड्स और उनके डीड्स, इन दोनों में कोई अंतर नहीं था।
इसीलिए लोग महात्मा गांधी की बातों पर विश्वास किया करते हैं। आज वही मैं देख रहा था प्रफुल्ल जी को, पहले मैंने सोचा कि प्रफुल्ल जी ने थोड़ा बहुत काम किया होगा और ये हमसे कहते थे कि नहीं मैं सचमुच यूटी का विकास करना चाहता हूं क्योंकि दादर नगर हवेली और दमन द्वीप में इनको काम करते हुए देखा है। हमारी जैसी धारणा थी कि पॉलिटिकल लीडर्स कुछ बातें ज्यादा करते हैं काम कम करते हैं, शायद ऐसा ही हो, लेकिन आज जो कुछ भी मैंने प्रत्यक्ष अपनी आंखों से देखा है मैं कह सकता हूं कि हमारे प्रफुल्ल पटेल के वर्ड्स और डीड्स में कोई अंतर नहीं है। और ये वर्ड्स और डीड्स में भी अंतर नहीं होगा तो किसी भी सूरत में क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी नहीं पैदा होनी चाहिए। और अपनी इस क्रेडिबिलिटी के कारण गांधी जी फ्रीडम स्ट्रगल के दौरान केवल भारत ही नहीं दुनिया के पॉलिटिकल स्टारवर्ड्स में इनकी गणना होने लगी थी। जब भारत को आजादी मिली तो उन्होंने कोई भी पद लेने से इंकार कर दिया था, उनका कद किसी पद का मोहताज नहीं था। यही कारण था कोई पद न होने के बावजूद उनका कद, उनका स्टेचर इतना बड़ा था कि 1948 में जब गांधी जी की डेथ हुई तो सारी दुनिया ने, पूरे वर्ल्ड ने उनके मृत्यु के बाद, उनकी हत्या पर दुख व्यक्त किया था। सच्चाई है कि गांधी जी एक खुली किताब की तरह, उनके पास छिपाने के लिए कुछ नहीं था। इसके बावजूद वो उपदेश देने में बिल्कुल यकीन नहीं रखते थे कि ऐसी शख्सियत थे, बराबर वह कहा करते थे कि माई लाइफ इज माई मैसेज, यानी मेरी जिंदगी ही मेरा पैगाम है। मैं मुंह से कोई संदेश देने पर ज्यादा विश्वास नहीं करता बल्कि अपने जीवन में आचरण करके, अपने जीवन में उतार कर ही उसका संदेश मैं देना चाहता हूं। और सारी दुनिया ने यह महसूस किया कि जो गांधी जी कह रहे हैं वह सच है। और मैं कह सकता हूं बहुत सारे लोग ऐसे थे जो गांधी जी के नजदीक आने के बाद यह समझ पाए कि गांधी जी कैसी शख्सियत हैं, लेकिन बहुत सारे लोग दुनिया में ऐसे भी थे जो कि भारत से दूर रहने के बावजूद भी, गांधी से दूर रहने के बावजूद भी गांधी के प्रति उनके अंदर एक बेहद प्यार और बेहद एक सम्मान का भाव था। इस फेहरिस्ट में भी मैं देखता हूं तो मार्टिन लूथर किंग और नेल्सन मंडेला जैसे पॉलिटिकल जायंट्स शामिल हैं जो कभी भी महात्मा गांधी से नहीं मिले थे, महात्मा गांधी को देखा नहीं था, लेकिन गांधी जी के प्रति उनके मन में एक बेहद सम्मान था, एक बेहद आस्था थी। मैं मानता हूं कि 20वीं सेंचुरी में जिस एक व्यक्ति ने इस दुनिया पर सबसे ज्यादा पॉलिटिकल इंपैक्ट डाला है तो केवल और केवल थे तो महात्मा गांधी थे। सबसे ज्यादा पॉजिटिव इंपैक्ट यदि लोगों के ऊपर डाला है तो केवल और केवल वो महात्मा गांधी थे। मगर उनका इंपैक्ट केवल 20वीं शताब्दी तक सीमित नहीं था। आज 21वीं शताब्दी में जो बड़ी समस्याएं दुनिया के सामने हैं उनके समाधान के लिए भी हमें गांधी जी की जरूरत पड़ने वाली है। और ये समस्याएं हैं पॉवर्टी एंड इनइक्वलिटी, यानी गरीबी और असमानता, क्लाइमेट चेंज यानी जलवायु परिवर्तन, और टेररिज्म मीन्स आतंकवाद। और मैं मानता हूं कि गांधी जी एक फ्रीडम फाइटर के साथ साथ एक इकोनॉमिक थिंकर भी थे। और गांधी जी का मानना था कि इस धरती पर इतने रिसोर्सेज मौजूद हैं कि हर इंसान की जरूरतें अच्छी तरह पूरी हो सकती हैं, उन रिसोर्सेज का उपयोग करने वाला चाहिए, मगर हर इंसान के लालच के मुताबिक रिसोर्सेज इस जमीन पर नहीं है। यह भी महात्मा गांधी का संदेश था। और अंग्रेजी में कहा भी गया है कि वी हैव रिसोर्सेज फॉर एवरीवन्स नीड बट नॉट फॉर एवरीवन्स ग्रीड। अगर इस सिद्धांत पर काम किया जाए तो काफी हद तक समाज में गरीबी यानी पॉवर्टी, असमानता मीन्स इनइक्वलिटी को दूर किया जा सकता है। गांधी जी का एक और मानना था कि जब भी कोई सरकार काम करे तो उसे सबसे पहले इस बात का ध्यान करना होगा कि उसकी नीति और कार्यक्रम से समाज के मार्जिनल मैन यानी समाज के अंतिम सीढ़ी पर बैठे हुए व्यक्ति को उसका कितना लाभ हो रहा है। द अपलिफ्ट मैन अब मार्जिनल मैन का सिद्धांत ही हमारे आइडियोलॉग पंडित दीनदयाल जी उपाध्याय जी की इकोनॉमिक फिलॉसफी में भी
देखने को मिलता है। यही वजह है, चाहे हमारे अटल जी की सरकार रही हो या आज हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, उनका भी आधार काम करने का अंत्योदय है। उनका यह अंत्योदय यानी मार्जिनल जो मैन है समाज का, वही उसका अपलिफ्टमेंट, उसका अपलिफ्टमेंट यही जो है उनका गाइडिंग प्रिंसिपल है, उसका उत्थान होना चाहिए। जब से मोदी जी की सरकार बनी है, बराबर उनकी यही कोशिश है कि जो समाज के कमजोर तबके हैं उनको न केवल अपलिफ्ट किया जाए बल्कि उन्हें एम्पावर भी किया जाए। साथियों, गरीब से गरीब आदमी को भी डिग्निफाइड तरीके से जिंदगी जीने का हक मिले, इसके लिए हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने मिशन मोड में काम किया है। कई बार कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट द्वारा एक गलत तस्वीर पेश करने की भी कोशिश की जाती है कि हमारी सरकार खास तबके पर ध्यान नहीं दे रही है, क्योंकि एंटी माइनॉरिटी सरकार है। मैं जानबूझकर यह बात कह रहा हूं, क्योंकि एक धारणा बनाने की कोशिश की गई कि एंटी माइनॉरिटी सरकार है। यह बात मैं मानता हूं सच से कि जरा भी करीब नहीं है, क्योंकि बहुत सारी योजनाएं जो प्रारंभिक हाउसिंग स्कीम, क्या हाउसिंग स्कीम केवल एक ही रिलीजन के लोगों को मिल रही है इस गवर्नमेंट के द्वारा? उज्ज्वला योजना, गैस सिलेंडर, कुकिंग गैस सिलेंडर, क्या एक ही कम्युनिटी के लोगों को दिया जा रहा है? 80 करोड़ लोगों को कोरोना के दौरान जो मुफ्त में राशन दिया गया, क्या ये कहीं कम्युनिटी के लोगों को दिया जा रहा है? मैं समझता हूं कि इस प्रकार के फॉल्स एलिगेशन से यह बचना चाहिए। और मैं पुनः आपको यकीन दिलाना चाहता हूं अपनी गवर्नमेंट के बारे में कि चाहे हमको कितनी भी बड़ी कीमत क्यों न चुकानी पड़े, कास्ट, क्रीड और रिलीजन के बेसिस पर किसी भी सूरत में हमारी गवर्नमेंट डिस्क्रिमिनेशन नहीं होने देगी, भेदभाव नहीं होने देगी। मैं आपको पूरी तरह से यकीन दिलाता हूं, हमारी पॉलिसी है जस्टिस फॉर ऑल, अपीजमेंट ऑफ नन, और यही गांधी जी मानते थे। दुनिया में इनइक्वालिटी और इनजस्टिस के बाद जिस समस्या की तरफ मैं आपका ध्यान विशेष रूप से आकर्षित करना चाहता हूं वह है क्लाइमेट चेंज यानी ग्लोबल वार्मिंग, और यह ऐसी समस्या है जिसके असर को पूरी दुनिया अब यह महसूस कर रही है। इस दिशा में भी यहां के एडमिनिस्ट्रेशन प्रफुल्ल पटेल जी काम कर रहे हैं, इसलिए मैं उनको और उनके एडमिनिस्ट्रेशन को विशेष रूप से बधाई देना चाहता हूं। क्लाइमेट चेंज के कारण आप सभी जानते हैं आए दिन साइक्लोन्स, बिना कि मौसम के बरसात का होना और ग्लोबल वार्मिंग की समस्या यह साफ तौर पर देखी जा सकती है। ग्लोबल वार्मिंग के कारण धीरे धीरे सी लेवल भी ऊपर उठ रहा है। अगर इस पर काबू नहीं पाया गया तो मैं यह मानता हूं इस बात का भी खतरा है कि लक्षद्वीप जैसे आइलैंड भी तबाह हो जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे। पूरी दुनिया में कार्बन इमिशन पर कमी लाने के लिए कोशिश हो रही है, और हमारी सरकार ने एक बड़ा ही कंसिस्टेंट व्यू लिया है, और क्लाइमेट चेंज को लेकर हम पूरी दुनिया में एक पॉजिटिव एटीट्यूड का समर्थन कर रहे हैं। आप सबको जानकारी होगी कि 1 जुलाई 2022 से हमारे प्राइम मिनिस्टर का, हमारे गवर्नमेंट का यह फैसला है कि सिंगल यूज प्लास्टिक से बनने वाले सामानों को बनाने और स्टॉक में रखने और उसको सेल करने पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया जाएगा, और इस समस्या का समाधान हमें अपनी जिंदगी के तौर तरीकों को बदलकर ही ढूंढना होगा। और यहां भी गांधी जी की बात काफी काम की है। उन दिनों जब ग्लोबल वार्मिंग यह शब्द को कोई जानता नहीं था, तब भी गांधी जी ऐसी जिंदगी जीते थे जिसमें कोई कार्बन फुटप्रिंट नहीं था। बहनों भाइयों, हमें अगर इकोलॉजिकल बैलेंस बिगड़ता है तो पूरी ह्यूमैनिटी के एग्जिस्टेंस पर एक बहुत बड़ा खतरा होता है, इस सच्चाई को भी समझना होगा। और यह काम हमें आइलैंड पर तो करना ही है, साथ ही मेन लैंड पर भी करने की जरूरत है, चूंकि लक्षद्वीप समंदर के बीच में है और आज गांधी जयंती का दिन है। आज देश भर में स्वच्छ भारत अभियान भी चलाया जा रहा है। कई बार लोग यह समझते हैं कि स्वच्छ भारत अभियान केवल जमीन पर चलाया जाना चाहिए, मगर मेरा यह मानना है कि स्वच्छ सागर अभियान स्वच्छ भारत अभियान का ही एक अहम हिस्सा है। धरती पर स्वच्छता होनी चाहिए तो सागर यानी समुद्र में भी स्वच्छता होनी चाहिए, इस पर हमको भी ध्यान देने की आवश्यकता है। स्वच्छता का मतलब
केवल धरती की स्वच्छता नहीं, स्वच्छता का मतलब सागर की भी स्वच्छता होता है और हमारे प्रधानमंत्री ने इस पर विशेष बल दिया है। इसलिए आज हम सब स्वच्छता की शपथ लें तो इस बात की शपथ लें कि हमें अपने मेरीन इकोसिस्टम को भी साफ सुथरा रखना है। यदि मेरीन इकोसिस्टम को हम साफ सुथरा नहीं रखेंगे तो हमारे हेल्थ के ऊपर क्या उसका एडवर्स इंपैक्ट होगा ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। तरह तरह की बीमारियां भी बढ़ेंगी, आपको खर्च भी इलाज के लिए ज्यादा करना पड़ेगा, बहुत सारी समस्याएं पैदा होती हैं। मेरे बहनों भाइयों, यह लक्षद्वीप स्ट्रेटेजिकली यह लोकेटेड है और इसलिए भारत की मैरिटाइम सिक्योरिटी स्कीम में लक्षद्वीप की सुरक्षा एक काफी अहमियत रखती है और यहां से इंडियन नेवी पूरे इंडियन ओशन रीजन की भी निगहबानी करती है और इस जगह की अहमियत को देखते हुए कुछ एंटी इंडिया फोर्सेस द्वारा यहां गड़बड़ी पैदा करने की भी कोशिशें की गई हैं, लोगों को उकसाने की भी कोशिश की जाती है, मगर उन्हें कभी लक्षद्वीप में कामयाबी नहीं मिली है। इसके लिए मैं लक्षद्वीप की मैं जनता को अपनी तरफ से विशेष रूप से बधाई देना चाहता हूं, आप सबको मैं कांग्रेचुलेट करता हूं। ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, लक्षद्वीप में मौजूद मुस्लिम आबादी के पेट्रियोटिज्म को टेस्ट करने की जरूरत इस धरती पर कोई नहीं कर सकता है, मैं विश्वास के साथ, क्योंकि इसके पहले भी लक्षद्वीप मेरा आना हुआ है। होम मिनिस्टर रहते हुए इंटेलिजेंस भी हमारे पास था, आईबी भी हमारे पास थी, उससे भी जो मुझे सूचनाएं प्राप्त हुई, कोई यह नहीं कह सकता कि लक्षद्वीप में रहने वाले लोगों के पैट्रियटिज्म पर कोई क्वेश्चन मार्क लगाया जा सके, यह बात मैं विश्वास के साथ नहीं कह सकता। यहां पर टेररिज्म और रेडिकलाइजेशन को परवान चढ़ाने की पहले भी कोशिश हुई मगर यहां के लोगों ने उसे पूरी तरह से नाकामयाब कर दिया है, इसके लिए भी मैं आप सबको अपनी तरफ से बधाई देता हूं। ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, गांधी जी ने टेररिज्म के खतरे से निपटने के लिए बड़ा ह्यूमनिस्ट अप्रोच अपनाया था और उनका मानना था कि कई बार लोग गुमराह हो जाते हैं, ऐसे गुमराह लोगों को सही रास्ते पर समझा बुझा कर लाया जाना चाहिए, कोशिश यही होनी चाहिए, जो रास्ते से भटक गए हैं उनको समझा बुझाकर सही रास्ते पर लाया जाए। और हमारी सरकार ने जहां टेररिज्म के खिलाफ बेहद कड़ा रवैया अपनाया है, वहीं रेडिकलाइजेशन के मामले में हमने काफी सोच समझकर काम किया है। हमारी सरकार ने जहां टेररिज्म के खिलाफ बॉर्डर द्वारा कार्रवाई की है, बॉर्डर क्रॉस करके कार्रवाई की है, वहीं कई रेडिकलाइज हुए नौजवानों की काउंसलिंग के जरिए, उनके ऊपर कठोर कार्रवाई करके नहीं बल्कि काउंसलिंग के जरिए सही रास्ते पर वापस लाने में भी हमने कामयाबी हासिल की है। और इस आइलैंड के लोग भले ही मेनलैंड से सैकड़ों किलोमीटर दूर रहते हैं, मगर आप लोग, मैं तहे दिल कहना चाहता हूं, भले ही सैकड़ों किलोमीटर आप दिल्ली से दूर हों, मगर आप लोग हमारे दिलों से दूर नहीं हैं। यह बात मैं केवल अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं बल्कि अपने प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी की तरफ से भी आप सबको यह संदेश दे रहा हूं। और प्रधानमंत्री जी ने हमारे प्रफुल्ल पटेल जी के आग्रह पर विशेष रूप से मुझे यहां पर भेजा है और यही संदेश देने के लिए आपको भेजा है। अब ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, लक्षद्वीप में डेवलपमेंट के लिहाज से काफी काम हो रहे हैं, मैं समझता हूं इस पर किसी को कोई संदेह नहीं होना चाहिए, लेकिन कितना भी डेवलपमेंट हो कहीं ना कहीं कोई कमी तो रहेगी, यदि कमी है तो उसका सुझाव दिया जाना चाहिए। जब हमारी सरकार बनी तो देश के आइलैंड्स के डेवलपमेंट के लिए मेरी चेयरमैनशिप में एक आइलैंड डेवलपमेंट अथॉरिटी भी बनी थी और हम सभी लोगों ने आइलैंड्स, जितने भी सभी आइलैंड्स हैं उनको डेवलप करने के लिए भी एक प्लान भी तैयार किया था और कई आइलैंड्स पर यह डेवलपमेंट का काम तेजी के साथ चल भी रहा है। लक्षद्वीप के बारे में एक बात मैं और कह सकता हूं कि लक्षद्वीप में टूरिज्म का भी काफी पोटेंशियल है और उसके लिए यहां पर काम प्रफुल्ल पटेल जी के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ है, इसके लिए भी प्रफुल्ल पटेल जी और उनके एडमिनिस्ट्रेशन यूटी एडमिनिस्ट्रेशन को मैं विशेष रूप से बधाई देता हूं। एक वक्त था जब लोग मालदीव भी एक अंडर डेवलप्ड आईलैंड था मगर आज पूरी दुनिया में मालदीव की एक अपनी पहचान बन चुकी है,
मैं आपको यकीन दिलाता हूं इस लक्षद्वीप की भी दुनिया में एक अपनी अलग पहचान बनकर रहेगी, दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। हमारी सरकार लक्षद्वीप में अगला मालदीव बनाने का पोटेंशियल देख रही है, इसीलिए इतनी तेजी के साथ लक्षद्वीप में काम हो रहे हैं और लक्षद्वीप को अगला मालदीव बनने में वक्त नहीं लगेगा। इसके लिए सबको साथ आगे आना होगा और सबका साथ से ही सबका विकास होगा और इसके लिए सबका विश्वास और सबका प्रयास भी जरूरी है। इन्हीं शब्दों के साथ मैं पुनः आप सभी का अपनी तरफ से अभिनंदन करते हुए और पूज्य महात्मा गांधी जिनका आज जन्मदिवस है, इस अवसर पर उनके श्री चरणों में अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए अपना निवेदन समाप्त करता हूं। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much, sir, for your enlightening thought process. ചാനൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യാത്തവർ ഉടൻ തന്നെ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക. ബെല്ലൈക്കൺ കൂടി ക്ലിക്ക് ചെയ്താൽ ഞങ്ങൾ അപ്ലോഡ് ചെയ്യുന്ന വീഡിയോകളുടെ നോട്ടിഫിക്കേഷൻ ഉടൻ തന്നെ ലഭിക്കുന്നതായിരിക്കും.